अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं आपका दोस्त मोहम्मद अदील। आज मैं आपको हायर की वॉशिंग मशीन दिखा रहा हूँ। इसका नंबर HWM95-1678 है और हाई एफिशिएंसी है, लो नॉइस है, आवाज़ बहुत कम है इसकी। और इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है जो मैं भी दिखाऊंगा, ये ट्रांसपेरेंट है, ऊपर ग्लास लगा हुआ है इसके। ये इसकी बैक साइड है और इसकी जो विड्थ है वो 624 सेंटीमीटर है। हाइट इसकी 1015 सेंटीमीटर है और इसकी जो डेप्थ है वो 634 सेंटीमीटर है और ये ग्रे कलर में है। इसकी जो कैपेसिटी है कपड़े धोने की वो 9 केजी है। ये फ्रंट साइड है इसकी और एलईडी डिस्प्ले है, मेमोरी फंक्शन है इसमें, चाइल्ड लॉक भी है इसमें, रिंस साइकिल भी है इसमें, क्विक वॉश भी करता है ये। और कॉटन भी आप इसमें धो सकते हैं, स्पोर्ट्स कपड़े भी आप धो सकते हैं इसमें। और वूल वूल कलर वूल के जो होते हैं कपड़े वगैरह वो भी आप धो सकते हैं। उसके अलावा स्पिन भी करता है ये और इसकी जो स्पिन स्पीड है वो 1300 आरपीएम है, यानी कि रेवोल्यूशन पर मिनट 1300 है इसका। और ये वोल्टेज टोटल 220 से 250 वोल्ट देता है दोनों में, ठीक है। और इसकी जो वारंटी है वो 10 साल हायर की तरफ से कंपनी वारंटी है। ये एहतियाती तदाबीर लिखी हुई है। ये डिस्प्ले है इसका, एलईडी डिस्प्ले है। ये ऑन ऑफ का बटन है, पावर का बटन है। ये सारा मैनुअल लिखा हुआ है, कितने मिनट पे आपने लगाना है। रिंस, स्पिन, वॉश और स्पीड की ऑप्शन है। और इसकी जो पार्ट्स की वारंटी है वो 2 साल की है। ये इसका अंदर वाला हिस्सा, ये ऊपर सारा ग्लास लगा हुआ है इसके। चाइल्ड लॉक भी है इसमें। आवाज़ इसकी बहुत ही कम आती है जब आप इसे यूज़ करते हैं। इनपुट पावर इसकी 400 वोल्ट है और अंदर वाला स्ट्रॉन्ग वॉश ड्रम है इसमें। एयर ड्राई की ऑप्शन भी है इसमें। बहुत ही अच्छी चीज़ है और इस टाइम इसकी मार्केट में बहुत ही डिमांड है। ये थी गाइस चंद अहम मालूमात वॉशिंग मशीन 95-1678